हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं तो अच्छा हूँ। अगर आप अच्छे नहीं हैं तो मैं आशा करता हूँ कि आप जल्दी अच्छे हो जाएं। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप सबसे अच्छे वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स कहाँ से पा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है, नेट ऑन करना है अपना। नेट ऑन करने के बाद आपको सिंपली जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है ZED, ये आ गया ZEDG रिंगटोन एंड वॉलपेपर। इसको आप वो कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिएगा। जो मेरा अपडेट का ऑप्शन मांग रहा है, लेकिन मैं अभी नहीं करना चाहता हूँ अपडेट। देख लीजिए, इसमें 100 मिलियन लोगों ने इसे डाउनलोड किया। 4.6 की रेटिंग है इसकी, और ये सिर्फ 20 MB का है। तो इस अपन यहाँ से जाके इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों, अब आपको दिख रहा होगा वॉलपेपर्स में जाएंगे तो आपको यहाँ बहुत ही अच्छी वॉलपेपर मिल जाएंगे। जैसे मैंने भी महादेव का वॉलपेपर, आप इसे भी वो कर सकते हैं, या फिर देख लीजिए आपको जो चाहिए वो ले लीजिए, या फिर आप यहाँ सर्च कर सकते हैं जो आपको चाहिए। और आपको यहाँ रिंगटोन का भी ऑप्शन मिल जाएगा। रिंगटोन आपको अच्छी से अच्छी मिल जाएंगी। आईफोन के 6 की रिंगटोन थी दोस्तों ये, और ये भी एक ठीक ही है। देख सकते हैं दोस्तों, आपको हर तरह की रिंगटोन मिल जाएगी, और आपको यहाँ लाइव वॉलपेपर भी मिल जाएगा, देख सकते हैं मिल जाएगा। लेकिन आपको यहाँ से फिर ये डायरेक्ट प्ले स्टोर पे जाएगा और आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए, गूगल प्ले स्टोर का ऑप्शन आ रहा है। तो थैंक्स दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और बस इतना ही। ओके, बाय।